हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। आज का वीडियो फिर से होने वाला है अनबॉक्सिंग एंड आज हमारे पास है बोट कंपनी की ओर से आने वाला ब्लूटूथ स्पीकर स्टोन 193। इसका आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। आपको इसका मैं साउंड टेस्ट भी बजाकर दिखाने वाला हूं, जो कि 5 वोल्ट का आउटपुट एचडी साउंड है। तो ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेता हूं, सीधा वीडियो को शुरू करता हूं। लेट्स बिगिन। बॉक्स का ओवरव्यू करें तो बॉक्स के ऊपर हमें बोट स्टोन ब्लूटूथ स्पीकर 193 का फोटो देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ नेहा कक्कर का फोटो उनके ऑटोग्राफ के साथ देखने को मिल जाएगा। फ्रंट साइड हमें मूव टू द ग्रूव लिखा हुआ भी मिल जाएगा। बॉक्स के पीछे की साइड हमें यही स्पीकर की कंपनी की सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। बॉक्स की एक साइड हमें बोट प्लग इनटू निर्वाणा लिखा हुआ मिल जाएगा। बॉक्स की दूसरी साइड हमें यही स्पीकर की कुछ हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। एक साइड हमें यही स्पीकर का एम्बोस किया गया हुआ फोटो भी देखने को मिल जाएगा एंड दूसरी साइड स्पीकर के फोटो के साथ मूव टू ग्रूव लिखा हुआ मिल जाएगा। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो ये बॉक्स में हमें एक स्टोन 193 स्पीकर, एक माइक्रो यूएसबी केबल, 3.5 mm ऑडियो केबल, एक यूजर मैनुअल एंड एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाएगा। स्पीकर का ओवरव्यू करें तो ये स्पीकर कुछ इस तरह देखने को मिलता है। बोट की ब्रांडिंग के साथ हमें ये स्पीकर पर प्ले पॉज बटन के साथ वॉल्यूम रॉकर बटन्स मिल जाएंगे। स्पीकर में हमें एक ऑन ऑफ बटन एंड मेन्यू बटन साइड में मिल जाएगा। बॉक्स में मौजूद ऑडियो केबल को यूज़ करने के लिए स्पीकर में हमें 3.5 mm पोर्ट दिया गया है एंड उसी की बाजू में हमें यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाता है। साथ ही साथ ये स्पीकर को हैंग करने के लिए एक डोरी भी मिल जाएगा। स्पीकर की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये स्पीकर में हमें 5 वोल्ट एचडी आउटपुट मिलता है। साथ ही साथ ये स्पीकर में हमें 52 mm के फुल रेंज ड्राइवर भी मिल रहे हैं। ये स्पीकर में हमें 4 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल रहा है। स्पीकर की कनेक्टिविटी की बात करें तो ये स्पीकर में हमें ब्लूटूथ 5 वर्जन मिल रहा है। स्पीकर का डायमेंशन 100 by 100 by 45 mm है। वेट 182 ग्राम है। ये स्पीकर की वर्किंग रेट 10 मीटर है। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये स्पीकर में हमें 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलोहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मिल रही है। ये स्पीकर में हमें वाटरप्रूफ लेवल IPX7 का मिल रहा है। मीन्स ये स्पीकर में हमें सॉलिड प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा है, हमें लिक्विड प्रोटेक्शन 7 लेवल तक का मिल रहा है। IP रेटिंग का वीडियो हमने चैनल पे बनाया हुआ है, लिंक ऊपर फ्लैश हो रही है, आप जाके उसको देख सकते हैं। ये स्पीकर में हमें 800 mAh की बैटरी मिलती है, जो कि हमें 4 घंटे का टॉक टाइम या तो फिर 4 घंटे का प्ले टाइम दे देती है। तो फ्रेंड्स, अब हम ये स्पीकर को हमारे फ़ोन के साथ फटाफट से कनेक्ट कर लेते हैं, उसका ऑडियो भी टेस्ट कर लेते हैं। सुना फ्रेंड्स, 5 वोल्ट का आउटपुट, वो भी एचडी आउटपुट। ये स्पीकर साउंड बहुत ही अच्छा प्रोड्यूस करता है, हमें बास बहुत अच्छा मिलता है एंड 4 घंटे का नॉन स्टॉप प्ले टाइम एंड 4 घंटे का नॉन स्टॉप टॉक टाइम, दोनों में से कोई एक चीज़ हमें ये स्पीकर में मिल जाता है। बाकी दिखने को भी बहुत ही अच्छा है, अच्छा खासा हमें स्ट्रैप भी मिल रहा है। ये स्पीकर को कहीं पर हैंग करने के लिए एकदम स्टडी लुक है। आपने देखा कि ये स्पीकर में हमें IPX7 का सर्टिफिकेशन मिलता है, मीन 7 लेवल तक का वाटर हमें ये स्पीकर में मिल रहा है। अगर आपको ये स्पीकर को परचेस करना है तो आप जाके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहीं से परचेस कर सकते हो। बाकी आप कोई भी शॉप या तो अमेज़न से परचेस करोगे तो आपको 1300 से लेकर 1500 तक ये स्पीकर मिल जाएगा एंड ये प्राइस रेंज में ये स्पीकर बहुत ही अच्छा स्पीकर रेंज है। तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में, लिंक से परचेस कर सकते हो आप ये स्पीकर को। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम ऐसे ही धमाकेदार अनबॉक्सिंग वीडियो आपके लिए लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।